उधर से जो भी अपना है स्किप करके देना है। फिर न्यू प्रोजेक्ट क्लिक करके अपना वीडियो चूज करना है। वीडियो चूज करने के बाद वीडियो को आपको जैसा करना है वैसे एडिट कर लेना है। एडिट करने के बाद नीचे लेफ्ट हैंड साइड में कैपकट का एडिट वाला ऑप्शन आएगा। उसके बाद वो एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके पूरा लास्ट पे चले जाना है। लास्ट में एक रिड्यूस नॉइज वाला ऑप्शन आएगा और उसको ऑन कर देना है। वाला हो गया आपका बैकग्राउंड नॉइज रिड्यूस। सो इसके बाद फिर से चेक कर लेना कि सब कुछ ठीक है कि नहीं, एंड देन एक्सपोर्ट कर लीजिए। ओके बाय, थैंक यू।